फिर मैं भिजवा दूंगा, ठीक है? ओके, सो वी वर डूइंग केस फॉर्मुलेशन ब्रीफली. केस फॉर्मुलेशन इज अ कोर क्लिनिकल स्किल दैट लिंक्स असेसमेंट इंफॉर्मेशन एंड ट्रीटमेंट प्लानिंग. इट इज अ हाइपोथेसिस अबाउट द मैकेनिज्म दैट कॉज एंड मेंटेन द प्रॉब्लम. इट इज ओके सॉरी It answers the question, why is this person having this type of a problem? ये सबसे जरूरी चीज है. और मैंने जैसे पिछली दफा भी कहा था, अभी भी कह रहा हूं कि हमें ये अंडरस्टैंड करना है कि फॉर्मुलेशन क्या है. फॉर्मुलेशन एक तरीका है जिसमें एक साइकाइट्रिस्ट दूसरे साइकाइट्रिस्ट को पेशेंट की इंफॉर्मेशन और उसकी अपडेट्स दे रहा है. और इसके DSM-5 के इन्फॉर्म्ड केस फॉर्मुलेशन प्रोसेस क्या है? फर्स्ट इज असेसमेंट, एनहांसमेंट्स, ऑर्गेनाइजेशन, बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन. सेकेंड इज केस फॉर्मुलेशन विच इज सेट ऑफ डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया विद बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन. एंड देन द ट्रीटमेंट प्लानिंग according to the best practice guidelines are often tied to a diagnosis and it measures to monitor as well. Case formulation DSM-5, biopsychosocial model in case formulation. The 5 P's of case formulations, doing a case formulation using a DSM-5. Aur isme psychological factors, biological factors or socio-cultural factors saron ko involve karna. Now this is the key. कि जब हमें फॉर्मुलेशन प्रेजेंट करी, मुझे एक डॉक्टर साहब ने व्हाट्सएप पे फॉर्मुलेशन मैसेज की थी. और वो जो डॉक्टर साहब ने फॉर्मुलेशन मैसेज की थी, अनफॉर्चुनेटली आई वाज नॉट एबल टू लुक एट इट बिकॉज ऑफ माय स्केड्यूल, बट ओवर द वीकेंड आई विल गो थ्रू इट एंड आई विल गिव यू द फीडबैक. द 5 P's विच आर इम्पॉर्टेंट आर प्रेजेंटिंग प्रॉब्लम्स, प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स, प्रेसिपिटेंट्स, परपेचुएटिंग फैक्टर्स एंड प्रोटेक्टिव फैक्टर्स. ये लाजमी फॉर्मुलेशन में बताने हैं. सो प्रेजेंटिंग प्रॉब्लम के पेशेंट आया क्यों, प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर इस बीमारी ये बीमारी हुई क्यों, प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स जो अभी करंटली जिसकी वजह से बीमारी के सिम्टम्स वर्स हुए, और परपेचुएटिंग फैक्टर्स वो फैक्टर्स जो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ले बीमारी को कंट्रीब्यूट करते हैं, वर्स करते हैं, खराब करते हैं या मेंटेन करते हैं. एंड प्रोटेक्टिव फैक्टर्स, किन फैक्टर्स के बेसिस पे बीमारी बेहतर होगी, किन फैक्टर्स के बेसिस पे बीमारी खराब हो जाएगी. सो दीज वर द 5 P's. फिर बात करूंगा फॉर्मुलेशन जब आपने प्रेजेंट करनी है, तो आप कहेंगे जी ये दिस इज द केस ऑफ डॉक्टर नासिर हु इज सफरिंग फ्रॉम मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर फॉर पास्ट ऑलमोस्ट 2 years टाइम. He went to various psychiatrists, got the treatment. Unfortunately, he was not responding to the treatment. His sleep and appetite was worsening and he started having suicidal thoughts, due to which he came to the hospital. So presenting problem would be the suicidal ideation. Predisposing factors, Dr. Nasir is having multiple life problems. There were some financial losses, there were some complication with the birth, development, milestones, abuse, verbal, physical, sexual. ये सारे predisposing factors हैं. Genetic history, family history, his father, strong family history of bipolar disorder or affective disorder. And then psychological factors, emotionally he is very sensitive, very docile, fragile kind of a person. He is introvert. He is having a personality of say schizoid personality, if you'll be able to assess that. And then the precipitant, the current precipitant was the major financial loss in the company because of this pandemic. The business closed down and he was home and he was not doing anything. So he started having the symptoms back again and relapsed. Perpetuating factors, the financial and economical problems are perpetuating factors. Then the problems associated with personality are perpetuating factors. Then the problems associated with the social support,
family conflicts, relationship with the wife, relationship with the children, and others are the perpetuating factors. And protective factors are when there are some good parts of it. So he is having a strong family bonding. The people in the family are very much caring. They support him financially, psychologically, socially. So overall, that is a support available and he can be good in it. So that is what 5 P's means, right? Okay. So there are 3 more messages. Okay. Shukar. So ye wo factors hain. Thoda sa aage leke chalta hoon. Isi slide se aage. The 5 P's in DSM-5, the diagnostic criteria. जब भी आप किसी पेशेंट का कोई भी डायग्नोसिस बनाते हैं उसमें अगर आप DSM को फॉलो करें या ICD-10 को तो कुछ मेजर क्राइटेरियाज हैं, कुछ माइनर क्राइटेरियाज हैं और फिर उसकी सब क्लासिफिकेशन है। मसलन मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर की अगर क्लासिफिकेशन लें या स्किज़ोफ्रेनिया की लें या किसी की भी लें तो उसमें एक्यूट प्रॉब्लम है, क्रॉनिक प्रॉब्लम है, फिर स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं और आखिर में एक लफ्ज लिखा होता है मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर NOS या स्किज़ोफ्रेनिया NOS या बाइपोलर डिसऑर्डर NOS। NOS स्टैंड्स फॉर नॉट अदरवाइज स्पेसिफाइड। ये ICD-10 में भी क्राइटेरिया है। जहां पे आप फंस जाए, जहां पे आपको समझ आनी बंद हो जाए, जहां पे आपको डिल्यूजन्स, हेलुसिनेशंस कुछ नहीं मिली लेकिन आपको 4 फैक्टर्स मिल रहे हैं, सोशल ऑक्यूपेशनल डिक्लाइन है, नॉन फंक्शनिंग पेशेंट है, प्लस ग्लोबल असेसमेंट ऑफ फंक्शनिंग 40 से नीचे है, कम्युनिकेशन उसकी ख़राब है और आपको ये इंटेंस फीलिंग है कि इस पेशेंट को स्किज़ोफ्रेनिया है लेकिन आपको एविडेंस नहीं मिल रहा, सो जो नेगेटिव सिम्टम्स हैं वो भी एज सच इतनी क्लैरिटी से आपको नहीं मिल रहे, देन द बेस्ट ऑप्शन देयर इज दैट यू से दैट दिस इज साइकोसिस NOS। ये उस सूरत में बयान कर रहा हूं कि जब आप फंस जाए, यूजुअली ऐसा नहीं होता, सो आपको कहीं ना कहीं से कोई ना कोई एविडेंस मिल जाता है, लेकिन डिसऑर्डर्स का स्पेसिफिक क्राइटेरिया होना जरूरी है। सो जो प्रेजेंटिंग प्रॉब्लम है और फिर उसकी डिसऑर्डर की सब टाइप्स हैं और जो उसके स्पेसिफायर्स हैं उनके बारे में सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। स्पेसिफायर्स का कितने लोगों को अंदाजा है? एनीबॉडी हु नोज अबाउट दी स्पेसिफायर्स? एनीबॉडी चैट बॉक्स में बोल दो। अब मसलन मैं DSM निकालने की कोशिश कर रहा था ताकि मैं उससे रिलेट कर दूं उन कोड्स को और फिर जो चेंजेस हैं उनको हम देख लें। मेरे पास इस वक्त अब वो निकलेगी नहीं। बहरहाल आई थिंक आई सेंट DSM-5 इन दिस ग्रुप, राइट? सो शायद इस एकेडमिक्स के ग्रुप में मैंने पहले DSM-5 भेजी थी। चेक करके कौन बताएगा मुझे, मैं चेक करता हूँ। अगर तो भेजी थी तो बेस्ट है, नहीं भेजी थी तो मैं दोबारा भेज दूंगा। DSM-5 जो डॉक्यूमेंट्स हैं, डिफरेंशियल डायग्नोसिस, ऑक्सफोर्ड फिनोमिनोलॉजी, साइकोपैथोलॉजी, कैटाटोनिया, जेनेटिक्स, रिवाइज्ड APA, कोप्स नहीं भेजी हुई। ओके, सॉरी फॉर दैट। आई विल ट्राई टू गेट इट फॉर यू पीपल। मेरे पास थी PDF में, सो आई विल ट्राई टू सेंड इट अगेन द DSM-5। मोडसले गाइडलाइन भी भेजी हुई है लेकिन वो ही नहीं भेजी हुई, सरप्राइजिंगली नहीं भेजी हुई है। ओके,
ये मैंने खोल ली है DSM-5, ये इस ग्रुप में मौजूद है। मैं दोबारा से ये सारी किताबें जो इस ग्रुप में मौजूद हैं वो भेज दूंगा। अब मैं इसका इसलिए खोलना चाह रहा था कि मैं सिर्फ थोड़ी सी एक चीज बताना चाह रहा था। आर यू एबल टू सी माई स्क्रीन द प्रेजेंटेशन? सर गायब हो गई। मैं लाइव हो गया हूँ। लेट मी चेक। ओके मेरा ख्याल है क्या चीज सर आपको नजर आ रहे स्क्रीन नहीं आ रही सर। मैं शेयर कर रहा हूँ, एक मिनट दे देना मुझे, मैं अभी शेयर करता हूँ। सॉरी मैं प्रेजेंटेशन के बगैर तो मैं केस फॉर्मुलेशन। ओके शेयर, आई होप इट स्टार्ट्स। यस हो गई। ओके मैं DSM-5 खोल के पढ़ रहा था और इसमें लाइक डायग्नोसिस है OCD। इसका द फॉलोइंग स्पेसिफायर अप्लाइज टू OCD एंड रिलेटेड डिसऑर्डर्स वर इंडिकेटेड विद गुड और फेयर इनसाइट, विद पुअर इनसाइट, विद एब्सेंट इनसाइट, और 300.3 जो है वो OCD टिक रिलेटेड है, 300.7 है वो बॉडी डिसमॉर्फिक डिसऑर्डर विद मसल डिसमॉर्फोफोबिया है, और 312.29 ट्रिकटिलोमेनिया है, और 696.4 एक्सकोरिएशन और स्किन पिकिंग डिसऑर्डर है। कंफ्यूज मत होना, ठीक है? ये जितने स्पेसिफायर्स मैं बयान कर रहा हूं, सिस्टम की खूबी ये है कि जब आप हिस्ट्री ले रहे हैं और आपने हिस्ट्री में डायग्नोसिस कर लिया कि इसको OCD है, और उसके बाद आप हिस्ट्री में उसके साथ एक और चीज मेंशन कर देते हैं कि जी ये जो OCD है इस OCD में टिक्स भी हैं, ये स्पेसिफायर हो गया, और इस स्पेसिफायर का एक अलहदा से डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया DSM में एग्जिस्ट करता है जो हमें मेंशन करना है। सो आइडिया बिहाइंड इज कि लोगों को ये अंदाजा हो जाए कि आप प्रिसाइजली क्या बात करना चाह रहे हैं। सो इसलिए सब टाइप्स बताना कि जी ये OCD है विद मोर कंपल्शंस एंड टिक डिसऑर्डर, डायग्नोसिस 300.6। जब आप एक दफा ये मेंशन कर देते हैं मींस आपने सारी बात बयान कर दी एज अ साइकाइट्रिस्ट के जी इस पेशेंट को OCD है और टिक्स हैं और साथ में इसको मल्टीपल कंपल्शंस मौजूद है। सो एक्सप्लेनेटरी टेक्स्ट इंफॉर्मेशन सिर्फ बेस करती है कुछ ऐसी चीजों के ऊपर कि आप उसको एक्सप्लेन कर दें, आपने डायग्नोसिस बता दिया। सो द केस आई एम प्रेजेंटिंग टुडे इज डायग्नोस केस ऑफ ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर विद टिक्स, डायग्नोसिस 300.06, राइट? और उसमें एक्सप्लेनेटरी टेक्स्ट है, ही प्रेजेंटेड विद these problems, associated with these problems, there is a strong family history, it runs in the family over the period of last 10 years, initially it started with obsessive thoughts about religion, later on it kept on worsening, फिर predisposing, perpetuating, protective factors or risk factors, फिर जेंडर रिलेटेड डायग्नोसिस, कल्चरल रिलेटेड डायग्नोसिस, सुसाइड, होमिसाइड, फंक्शनल कॉन्सिक्वेंसेस और डिफरेंशियल डायग्नोसिस और कोमोबिलिटी। मुश्किल हो गया कि समझ आ गई? मुश्किल हो गया? ओके मुश्किल हो गया, आई कैन अंडरस्टैंड ये मुश्किल हो गया। फिर ये कंफ्यूजिंग इसीलिए हो जाता है और फिर इसीलिए हम
एग्जाम ना हम पीजीज को समझा पाते हैं और ना एग्जाम में उसको प्रॉपरली प्रेजेंट कर पाते हैं। बट एनीवेज फिर से बात करता हूँ कि जब हम फॉर्मुलेशन लिख रहे हैं, अच्छा मैं अगली स्लाइड पे आता हूँ, मे बी यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड इट करेक्टली। नासरा वॉज फ्राइड फ्रॉम हर जॉब 1 month ago because she started making numerous mistakes and had trouble concentrating. About 3 months ago, she started feeling down after a break up of her engagement with a man she had been engaged since early childhood. She has trouble falling asleep and has noticed a significant decline in her appetite. She feels like a failure and believes that no one will want to hire her again. अब ये केस सिनेरियो, इसकी मजीद एलैबोरेशन है। She has thoughts of committing suicide but admits I could never do it. The only thing that seems to help is when she recites Quran. She explains that during that time I'm more like my old self and at least that night I can sleep. She also reports that her mood improves when she visits her friends. However, she reports such low energy throughout the day that she is unable to schedule a job. Yes, scenario. She had a similar episode about 2 years ago after she was laid off from her former job. She reports that it took 4 months before she began feeling normal again and positive about herself. Her history indicates that her mother had a severe depression and was hospitalized on several occasions when Nasra was young. She describes her as negative and often absent in her youth. However, Nasra always did well in school and had an active social life. Her work history has been very consistent up to her layoff time period. Ab, misal is case ki jo de raha hoon, इसको मजीद इजी लैंग्वेज में मैं फॉर्मुलेशन के केस में प्रेजेंट करूंगा। इस असल प्रॉब्लम आती है जब हम पेशेंट से हिस्ट्री ले रहे हैं तो क्या हम इन पैरामीटर्स पे हिस्ट्री एवेलुएट कर लेते हैं। दिस इज व्हाट द प्रॉब्लम इज, व्हाट आई फील कि रेजिडेंट्स को इस ये इंफॉर्मेशन निकालने में 45 मिनट से ज़्यादा लग जाते हैं, ये इंफॉर्मेशन ही निकलती है। और ये इंफॉर्मेशन एग्जैक्टली वो इंफॉर्मेशन है जो हमें फ्लो में लेकर आ रही है। जहां इस फ्लो में गड़बड़ होगी ये फॉर्मेट अचीव नहीं होगा। सो नौकरी से फारिग हुई, उसके बाद क्या हुआ, कंसंट्रेशन कैसी है। अब इसमें DSM-5 का डिप्रेशन का क्राइटेरिया पूरा फुलफिल हो रहा है, ठीक है। उसका ब्रेकअप हुआ, वो प्रेसिपिटेंट था, एंगेज मंगनी टूट गई, बचपन के हालात और वाकयात, सख्ती के, माँ की प्रॉब्लम, फैमिली हिस्ट्री, वो परपेचुएटिंग फैक्टर्स थे, मेंटेनिंग फैक्टर्स थे, प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स थे। नींद में खराबी है, भूख में खराबी है, एनर्जी में खराबी है, वो भी डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पूरा हो रहा है। इसका आसान हल मैं फिर ये बताता हूँ सारे कैंडिडेट्स को कि जी पहले आप मरीज को देखें, देख के 5-7 मिनट पहले 5-7-10 मिनट अपना इंप्रेशन कायम करें कि जिसको है क्या। जब आप उससे पेशेंट से बात कर रहे होते हैं तो पहले 5-10 मिनट में आपको ये फीलिंग हो जाती है कि जी इसको डिप्रेशन है, कि इसको मेनिया है, कि इसको बाइपोलर है, कि इसको स्किज़ोफ्रेनिया है। ये जितने भी हम लोग सोसाइटी में काम करते हैं हम सबको इसका आइडिया हो जाता है। अब हमने उस केस को उस डायग्नोस्टिक क्राइटीरिया में फिट इन करके इस फॉर्मेट में लेकर आना है। ये अगले 20 मिनट में आपने और आखिरी 10-15 मिनट जो फॉर्मुलेशन के या जो पेशेंट के साथ होते हैं उसमें आपने सिर्फ चीज़ें वेरीफाई करके रिकन्फर्म करनी है और इम्पोर्टेंट नेगेटिव्स को हटाना है। अगर इस फॉर्मेट को फॉलो कर लेंगे तो बल्ले बल्ले, नहीं करेंगे तो फंस जाएंगे। सो मैं हमेशा रेजिडेंट्स को ये कहता हूँ, पीजीज को, सारों को, कि जी पहले फर्स्ट थिंग इज दैट यू शुड ट्राई टू सी द पेशेंट। Then second thing is that you make an impression. Then the third thing is to fit him or her into these things, जो formulation के format पे मैं पढ़ा रहा हूँ। और जब उसको fit in आप कर लें
और फिर आखिरी 10 मिनट में उन फिल इन द गैप्स को, जो जो आपसे इंफॉर्मेशन मिसिंग हुई है उसको पूरा कर लें, आपका केस ठीक हो जाएगा। लेकिन जब हम बैठते हैं मरीज के साथ और हम गुफ्तगू शुरू करते हैं और मरीज की गुफ्तगू में आधी चीजें पूछते हैं आधी भूल जाते हैं क्योंकि एंग्जाइटी होती है या किसी एक ही चीज के पीछे लगे रहते हैं, अब हमें अंदाजा हो गया कि ये पेशेंट जो है ना इसको स्किज़ोफ्रेनिया है, उसके बावजूद हम बाकी चीजों को पूछते रहेंगे और बहुत सारी चीजें मिस हो जाएंगी, वहां गड़बड़ हो जाएगी। सो प्लीज इस प्रेजेंटेशन को एक दफा दोबारा से इस प्रेजेंटेशन को रिव्यू कर लें, ये प्रेजेंटेशन इस जगह पे मौजूद है ग्रुप में, और फिर इस केस सिनेरियो के बेसिस पे जो मैंने बात की उसको अंडरस्टैंड करें, फिर प्रैक्टिस करें किसी के साथ, भाई के साथ, बहन के साथ, किसी के साथ भी, उससे 4-5 मिनट बात करके इम्प्रेशन बनाएं, उस इम्प्रेशन को बना के डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के हवाले से बात देख सोच बात करें उससे, फिर उसके जो 5 P's हैं उनको असेस करें। जब आप ये 3 चीज़ें कर लेंगे, 5-10 मिनट इम्प्रेशन बनाना, 5 मिनट में आपने डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के बारे में सवाल पूछने इनडायरेक्ट ऑब्वियसली नॉट डायरेक्ट, और फिर उसके बाद डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पूरा करने के बाद इस इन फैक्टर्स को 5 P's को असेस किया और फिर देखें कि आप कितना बात कर सकते हैं, उस पर फिर हम एक डिस्कशन वाला सेशन रख लेंगे किसी मरीज के साथ, किसी एक दो लोग वॉलंटियर करके बात शुरू करें और फिर हम देख लें। सो अगर तो इसको प्रैक्टिस कर लोगे इस तरह से तो फिर इम्तिहान में मसला नहीं होगा, वरना इम्तिहान में कुछ ना कुछ खिचड़ी पक जाएगी। डायग्नोस्टिक वर्कअप में 5 measures, Level 1 पॉजिटिव फॉर डिप्रेशन, स्लीप प्रॉब्लम्स, अवॉइडिंग सर्टेन इवेंट्स। फिर इसमें ये जो स्केल्स यूज करने का कॉन्सेप्ट है, हम बात करते हैं एविडेंस बेस्ड की। अभी अभी रिसेंटली वो राणा साहब की प्रेजेंटेशन हुई है PTSD पे, सो वो कुछ मैंने भी सुनी, और मैं हमेशा सारे रेजिडेंट्स को एक बात कहता हूँ कि आप देखें उसमें से अगर पॉजिटिव चीज़ें आप पिक करें तो आपको बहुत समझ आए कि मरीज से कैसे बात करनी, मरीज से कैसे इन्फॉर्मेशन निकलवानी है, क्या सवाल पूछने के मरीज इन्फॉर्मेशन निकाल देगा, और सबसे ज़रूरी चीज़ जहाँ आपको लगे कि जी आप फंस गए हैं, आप इस मरीज की हेल्प नहीं कर सकते, वहाँ ज़रूर अपने साथियों से, कुलीग से, जानने वालों से सेकेंड ओपिनियन ले लें, इन्वॉल्व कर लें उनको, एंगेज कर लें, ग्रुप मीटिंग कर लें और मरीज को हेल्प आउट कर दें, दैट इज अ बेस्ट ऑप्शन। सो जो ये स्केल्स हैं, PHQ है, WHO-DAS है, जनरल डिसेबिलिटी स्कोर है, लाइफ एक्टिविटीज का स्कोर है, पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी का स्कोर है, डिफरेंशियल डायग्नोसिस और डायग्नोस्टिक इम्प्रेशन, ये फॉर्मेट फॉर्मुलेशन का है। अब मैं यहाँ पे फिर रोक रहा हूँ, 11 स्लाइडें हुई हैं सिर्फ, आज हमने सिर्फ 4 स्लाइडें की, वापस जाएं इस केस सिनेरियो को पढ़ें, केस सिनेरियो को पढ़ के अपने किसी साथी के साथ प्रैक्टिस करने की कोशिश करें, 5-7 मिनट अपना इम्प्रेशन बनाने में, 5-7 मिनट डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पूरा करने में, 5-7 मिनट 5 P's निकालने में, ठीक है, 15 मिनट में ये काम करके उसको बंद कर दें, क्योंकि अगले 15 मिनट में आपने और बहुत सारे काम करने एग्जाम में, लॉन्ग केस में, और उसमें आपको हिस्ट्री की जो नेगेटिव्स, इंपॉर्टेंट नेगेटिव्स हैं वो रूल आउट करने हैं, सब्सटेंस अब्यूज पूछना है, जनरल मेडिकल कंडीशन पूछनी है, सुसाइड होमिसाइड पूछना है, उसको असेस करना है, फिर आपने उसका मेंटल स्टेट करना है, फिजिकल एग्जामिनेशन करना है और सम अप करना है। सो टाइम मैनेजमेंट 45 मिनट की इम्तिहान में पूरे केस की, अभी से प्रैक्टिस करोगे तो इम्तिहान में मसला नहीं होगा, और अभी से प्रैक्टिस नहीं करोगे तो इम्तिहान में फंस जाओगे। मैं कोशिश करूंगा कि आज जो मैंने पिछली स्लाइडें बोली और जो आज की स्लाइडें बोली इसका YouTube का लिंक भेज दूं, अगली दफा कोशिश करूंगा कि YouTube पे लाइव भी चला दूं, और स्टिल जो लोग आ सके वेरी गुड, उन्होंने ज्वाइन कर लिया, एक दफा यू आर इन देन सब्सिक्वेंटली इट्स नॉट अ प्रॉब्लम। सो पहली दफा मुश्किल है, वंस यू आर इन देन सेकेंड टाइम सब्सिक्वेंटली मुश्किल नहीं होगा,
जुमे को रात को 8 बजे पाकिस्तानी टाइम पे हम दोबारा मिलेंगे। कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें। Anybody? Good. So या समझ आ गई? सारी समझ आ गई या बिल्कुल समझ नहीं आई? अच्छा, जिन लोगों ने पिछली दफा ज्वाइन किया था उन लोगों को इस दफा ज्वाइन करने में कोई मुश्किल हुई है? परफेक्ट। सो इसका मतलब ये कि अगर आप लोग ज्वाइन एक दफा कर लेंगे तो सब्सिक्वेंटली टीम्स पे मुश्किल नहीं होगी, लेकिन फिर भी उसके बाद